जब आप लॉन्ग डिस्टेंस करके आते हो ना, यही हाल होता है। कर्नाटका का बंदा है, बंदा सो गया। जब आपने दिन में 400 किलोमीटर कवर करना है ना, यही हालत होती है। बैठे बैठे कमर दर्द हो जाती है। हैवी खाना खा लोगे, उसके बाद आपको नींद आएगी। मैं तो ये प्रेफर करता हूँ, आप प्रोटीन बार ले लो, आपको एनर्जी रहेगी, जूस ले लो बस। हैवी खा लिया ना आपने दिन के 1 या 2 बजे टाइम, आपको ऐसी नींद आएगी, मैं बता नहीं सकता आपको भी क्या कैसी नींद आती है।